हाँ हाँ बिल्कुल। और क्या चाहिए मूसा डालने वाले क्या क्या दिखा रहा है अल्लाह। हम अपने खेमे में जा रहे हैं। ओए होए आसिफ देख ले मुड़ के। बहुत मजा आ रहा है, यकीन करो। सर्दी हाँ बना रहा हूँ। सर्दियाँ तो ऐसी हो रही है, आपको क्या बताऊँ मैं। बस ये खेमे है, ये देखे सर्दियाँ तो ऐसी हो रही है यहाँ पे, मत। ये खुबानी है। ये हमारा खेमा आ गया एक। फिर और ये आ गया हमारा शेरी कहाँ है? ये क्या हमारा रूम है ये? ठीक है खेमा हमारा हो गया ये। आसिफ इसमें वो देख क्या नाम है लाइटर, ये हम लोग आगे जलाया था। वो लगा देते हैं, रात आई है, रात अरे हाय ये करीम है, ये हमारा दूसरा खेमा।